यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सब लोग एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो गाइस आज के इस वीडियो में हम आपको पता होगा मैंने बहुत रिसर्च करी है। तो आज जो हमारे रिसोर्स पैक्स होते हैं मार्केट प्लेस में वो सारे माइन कॉइन से मिलते हैं और माइन कॉइन्स हमें पैसों से ख़रीदने होते हैं। देखो माइन कॉइन्स हमें पैसों से ख़रीदने होते हैं। तो मैं आपको ऐसे ही एक फ्री बताने वाला हूँ फार्म लाइफ को। उसमें आप कार भी चला सकते हैं, सब कर सकते हैं, ट्रैक्टर भी है, सब कर सकते हैं आप। ओके गाइज, तो आपको गाइज वो सब ये मिलेगा। आपको सिंपली गाइज सबसे पहले करना क्या है, आपको जाना है वर्ल्ड्स में, मार्केट प्लेस में जाके वर्ल्ड्स में जाना है। वहाँ गाइज चैनल को कर देना सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना। वर्ड्स पे जाने के बाद आपको क्या करना है, आपको करना है ऑल वर्ड्स। ओके गाइज, सो गाइज एक काम करते हैं, हम सर्च कर लेते हैं। अब हम सर्च करते हैं। सो गाइज आपको सर्च करने की ज़रूरत भी नहीं है। मैं एक चीज़ बताता हूँ आपको। यहाँ पे फिल्टर में जाना है। फिल्टर में जाने के बाद आपको पैक टाइप्स लिख देने हैं। नहीं, टाइप्स में नहीं आना है, कैटेगरी में जाने के बाद आपको करना है आपको गाइस चलो सर्च ही कर लेते हैं हम। आपको सर्च करना है FARM फार्म स्पेस LIFE लाइफ, फार्म लाइफ। तो गाइज मैंने यहाँ पे सर्च कर दिया है। सो गाइज इंटरनेट मेरा चल रहा है गाइज। वी आर अनेबल टू कनेक्ट टू मार्केट प्लेस में भी चेक योर इंटर कनेक्शन। ओके, तो मैंने तो आपको डाउनलोड कर रखा है। आपको डाउनलोड करना है, कुछ 50 MB का पैक है। अगर आपका नेट भी है तो आपका डाउनलोड हो जाएगा, फिर आप इसमें फ्री खेल सकते हो। मैं खेल के भी दिखाऊंगा क्योंकि मैंने तो पहले ही वर्ल्ड डाउनलोड कर लिया है। आपको डाउनलोड करना होगा। सो गाइस मेरा ये चलने वाला है। सो गाइस अभी तक ये लोडिंग हो रहा है, कनेक्ट हो रहा है। अब इसको कनेक्ट ही रहने देते हैं। सो गाइस ये हमारा लोड हो चुका है। सो गाइस फार्म लाइफ हमें यहाँ पे बहुत सारे हैं, तो बाद में देख लेंगे हम कभी। फार्म लाइफ आपको पहले पे दिख जाएगा ये वाला। ओके गाइस, ये वाला, ये देखो ऑनेड है मुझे, पर ये फ्री है, एकदम फ्री है गाइस। ये मैंने तो इसको क्रिएट दिस वर्ल्ड कर रखा है क्योंकि मैंने डाउनलोड करता है। अब मैं इसमें अंदर जाके आपको दिखाता हूँ सब। तो इसमें आपको सब मिल जाएगा। यहाँ पे आपका खुद का पर्सनल डॉग्स भी है गाइस। मैं पहले क्रिएटिव कर लेता हूँ क्योंकि फिर गाइस मैं आपको एक टेस्ट करके दिखा रहा हूँ ओनली। अगर आपको खेलना हो, यहाँ पे आप कार्स भी चला सकते हो और आप सब कुछ कर सकते हो इसमें गाइस। इसमें एक ट्रैक्टर भी है। और हाँ, इसमें मतलब जैसे काव होती है ना, काव माइनक्राफ्ट वाली, उससे भी हटके काव है एकदम, मतलब अच्छे ग्राफिक में दे रखी है काव। तो ओके गाइस, फंस वर्ल्ड जनरेट हो रहा है। ये होने वाला है गाइस बस। सो गाइस इसका थोड़ा वेट करते हैं। सो गाइस देख सकते हो आप अभी गाइस 2 मिनट ये मेरे रिसोर्स पैक्स में है जरा। हाँ गाइस, तो गाइस आप देख सकते हो हमारा गेम कैसे कितना अच्छा लग रहा है गाइस। यहाँ पे देखो, ये देखो गाइस, ये इसको हम कैसे तोड़ सकते हैं। हाँ तो गाइस पर ये कलेक्ट नहीं होती है। यहाँ पे गाइस सब है। और हाँ गाइस ये हमारे ग्रैंडपा इस गेम में, तो हम इनसे ये सोते रहते हैं गाइस
हम इसे टाल करेंगे कभी झकते ही नहीं है गाइस। यहाँ पे पूरा सब है, खेती बाड़ी है। और गाइस हाँ ये जो हमारा डॉग है वैसे ही कुछ ग्रास में, और ये है वो है इमली, इसे हम टाल करेंगे। ये कहते हैं कि बस कैच को कुछ चीज़ करके मतलब कर देंगे। तो गाइस ये है एलेक्स। तो फीड टू एडल्ट एनिमल दे विल हैव अ बेबी। ओके गाइस, ये गाइस पिग है और ये इनकी ये गाइस 40 इनकी पैक देते हैं हम। और गाइस ये पता नहीं कौन है, इनसे बात कर बजा तो गिटार है। कीप क्लैम एंड प्ले द बैंजो व्यूअर द आउटसाइडर। ओके, तो पानी की बकेट है तो देता हूँ। और गाइस मैंने आपको कहा था ना यहाँ पे कार भी है, तो ये रही अपनी कार। चलाएं क्या गाइस? चलाने से पहले काम करो, वीडियो को लाइक करो एंड चैनल पर तो सब्सक्राइब। मैं आपके लिए ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहूँगा, सब्सक्राइब कर देना ध्यान से। हाँ घंटे को ऑल पे प्रेस कर देना। और ओपन डोर्स, तो यहाँ से डोर्स बनते नहीं होते। अब मैं एंटर भी कर करता हूँ। गाइस आप देख सकते हो गाड़ी की क्या आवाज़ आ रही है। तो गाइस अभी तुमने ऐसे वाला मोड कर दिया है, आप देख सकते हो। यहाँ आप इस कैमरे का एंगल चेंज करेंगे और गाइस इसमें हॉर्न भी बजता है। तो ओके गाइस आप देख सकते हो कि हॉर्न की आवाज़ वीडियो अच्छी लगे फटाफट से इस वीडियो से जाकर लाइक कर देना। तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में। गुड बाय।